गूंगे लड़के को एक बहरी लड़की से प्यार हो गया। गूंगा जब भी गाना गाता बहरी सुनकर दौड़ी चली आती। एक दिन लड़की के अंधे चचा ने उन्हें देख लिया और जाकर लड़की के बाप को बताया, जो बेचारा दोनों टांगों से माजूर था। अपनी बेटी के बारे में सुनकर भागा, साइकिल उठाया, बाइक को किक मारी, घोड़े पर बैठकर निकल गया। वहां पहुंचकर जेब से खंजर निकाला, फायर किया और दोनों तीर जाके लड़के के दिल में लगे और लड़की मर गई। क्या मैं राइटर बन सकता हूँ?